ओके ओके गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई कैन सी मेनी स्टूडेंट्स आर जॉइनिंग इन द जूम मीट. दो स्टूडेंट्स हु आर फेसिंग ट्रबल कैन जस्ट गो थ्रू द ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ऑफ बिजली विद्यालय फॉर द लाइव स्ट्रीमिंग ऑफ दिस वेबिनार. इन अ वेरी शॉर्ट वाइल विल स्टार्ट आर वेबिनार ऑन इनोवेशन इन ट्रेडिशनल फूड. स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग द सेमिनार व्हेन इट इज इन द प्रोग्रेस, यू कैन जस्ट type your question in the message box. We'll take the questions one by one. Even those students who are watching us live on the YouTube, students, you can just type your questions in the live chat box. We'll pick up the questions from there. Abhijit, Mr. Abhijit, as we think that the session is all set to go ahead now. Yes, sir. And ma'am is already here and everyone expected is already available in this session. So we can proceed yes. further. Okay. Take permission from ma'am and accordingly you can proceed further with the session. Right, sir. Right. So, ma'am, your request, can we start our webinar? Yes, yes. So, good morning, each and everyone present in the webinar on innovation in traditional foods, a way to healthy lifestyle. Resource person, Mrs. Usha Kiran Sisodia, ma'am. Our director, sir, Avinash, sir, Manish, sir. CEO sir, Prakash sir, Principal Grizzly College of Education, Dr. Sanjita ma'am, Principal Play School, which is Nizam ma'am, coordinators, teachers, parents, students, and those viewers watching us live on the YouTube. So welcome to the webinar. Before starting the webinar, just a small and a brief introduction of our resource person. Mrs. Usha Kiran Sisodia, she is Chief Dietitian at Nanavati Hospital, Mumbai. She is a registered dietitian, completed her MSc Food and Nutrition and a gold medalist in the year 1986. Ma'am was elected as local executive committee member in Indian Dietetic Association. Before that, she was the joint secretary of Indian Dietetic Association. Ma'am, you are a life member of Indian Dietetic Association, NIN, ICDA. Ma'am has got many publications and patents to her credit. She has appeared in TV shows on CARE, Sahara, and NDTV channels. Ma'am is an author of a book which is named as Road Towards Healthy Heart, which was published in 2004. Right now, ma'am is pursuing business management post-graduation diploma from NMIMS in the year 2021, and she is working for community nutrition area. So this was a small and a brief introduction of our resource person. Now I would request our honorable director, sir, Avinash, sir, to present the digital bouquet. So I request our director, sir, and I request Rajiv, sir. Sir is there, Abhijit? I hope that sir is there on the screen. Yeah, sir is there, sir. Thank you, madam. Sweet. Most welcome. बहुत बहुत धन्यवाद आपके एक्सपीरियंस से आज हम लोग को बहुत फायदा मिलेगा और आपको वो आपने एक्सेप्ट किया ये काउंसलिंग के लिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. मैं खुश नसीब हूँ आप लोगों के साथ मुझे इंटरेक्शन करने को मिल रहा है. थैंक यू सर फॉर द डिजिटल बुके प्रेजेंटेशन. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट आवर ऑनरेबल सीईओ सर प्रकाश गुप्ता सर फॉर द वेलकम स्पीच. थैंक यू अभिजीत. ऑनरेबल रिसोर्स पर्सन मिसेस उषा किरण सिसोदिया, distinguished directors Mr. Manish Kapsme and Mr. Avinash Seth, our very own guest Mr. Sanjay Agrawal, respected principals Dr. Sanjita Grizzly College of Education, Mrs. Nirja Grizzly Public School, dear parents, lovely students, and the team members of Grizzly Vidyalaya and Grizzly Public School, good morning to one and all present in this session. It's an honor for me to extend my heartiest thanks to all of you to be here in this session with us. My special thanks goes to
Usha ma'am, who has taken out her precious time out of her busy schedule to be with us here. Friends, we know that a healthy mind lives in a healthy body. Thus, it becomes very important for all of us to be diet conscious. In the time of pandemic, when the children have been confined to their home, it really becomes challenging for the parents to ensure that they have healthy lifestyle, healthy routine, especially in the case when they are deprived of the physical efforts, physical activities. A lot of appreciation goes to all the parents who have ensured that by their extraordinary parenting skills, they have ensured that the children do have healthy lifestyle. In fact, undereating and overeating with the children are really the challenges which almost all the mothers have. If we have poor diet plan, that exactly causes many chronic diseases as well. We believe that in this session today, many of these questions will be answered. My heartiest thanks and heartiest welcome goes to all the people present in this session again. Thank you, and over to Abhijit. Thank you, sir, for your welcome speech to our resource person. Now, with our request to the resource, we start the webinar. Ma'am, can we start the webinar? Yes, sir. Ma'am, over to you, ma'am. Yes. Before we just start, I would like to extend my sincere thanks to everyone, all the directors, principals, CEO sir, and all coordinators, parents, especially and the children's. So let's begin the presentation. Yes. In today's time, what exactly is most important? Counting in this COVID era, he means first thing is survival for the fittest. Who is more this fit would survive in this situation. So let's start my presentation. Yeah, and whatever views I'll be expressing in this presentation is totally it's my individual. So no one should feel offended for the particular any means related to any religion or ethnic group or club or organization, company, individuals. So let's see. Means if we are protected against something, that means we have a good immunity. Else, but we don't talk to ourselves. And we know all healthy diet, how it is important. So let's discuss in today's corona time what exactly has happened. In this time. Yes, ma'am. I think ma'am is facing some technical glitches. So ma'am's mic is mute. Ma'am, your mic is mute. Your camera is on, ma'am. Camera off. Yes, ma'am. Now it is audible. Let's start. Yeah, can you see me and hear me? Yes, hello, ma'am. Yes, ma'am. Yeah, now it's perfectly all right, ma'am. Yeah, yeah. Sorry for this interruption. I'm really sorry. Let's start. Yeah. So today's topic for this is, as we have decided, it's like innovation in traditional foods. Means we all actually, Indian culture is a very, very vast culture. And in that culture, we have a different this thing, states and everything. And in that also, what we can have a best, that is the most important for all of us. So let's start. See, you can see the Indian foods, Punjabi, and then the Bengali. So many variations. And Punjabi food has a typical mixture of having a whole pulses along with that curds and with that some vegetables. It's like a kind of a balanced meal. Means Punjabi food also is a kind of a balanced meal. Then comes your Bengali meal. In Bengali also, you can see milk and milk product. All the food groups wisely been introduced. Paneer is there. Then you can see pulses. You can see cereals. You can see vegetable. So
So that is also this thing, it's really good. But why I'm telling all this, like Gujarati food, again, it comes like a Gujarati food. You can see the combination of cereals, pearls, fats and oils, and along with that vegetables, salad, everything is there in this thali. Again, Rajasthani, you can see their specialty like dal bati, and with that also they have curds and everything. So why I try to get the memories refreshed with all our traditional food, because in tradition we have something good which we can include in today's modern food. That was basically the idea behind this presentation. So you can see South Indian foods. In South Indian foods, they have taken a rice and dal combination. So that again comes to a balanced meal. And with that, they have taken pulses and then coconut is there. So that also is good for our own health. Coconut actually is very good. It has a lot of medium chain triglycerides, which are easily digested by our liver. Instead of this, what normal oil we are eating, actually coconut oil is good. Then comes your, again, a different flavor of different states. So keeping in mind this old foods, we can compare with today's modern fast food, which generally kids are more attracted. Like once they see burger, they forget everything. Once they see french fries, they forget everything. So I wanted them, children jo hai, aaj ki jo bachche hai, unko main chahti hu, wo samjhe ki hamare jo traditional food hai aur jo Indian foods hai, un dono ko hame combination mein hame ek naya innovation karna hai. Like agar mujhe aaj pizza banana hai, so I can take chapati from my Indian cookie kitchen, and then I can take this fusion ka chapati, and I can include all the capsicum, broccoli, then bell peppers, all the vegetables which are of continent origin, means like the modern taste. So that vegetables I can use on the chapati, and then I can apply a little cheese, and I can make a burger pizza same way, like taking a wheat burger, and in that also I can put patties jisme sare vegetables hum include karenge, aur wo vegetables ke sath mein hum thoda sa cheese dalenge, to usse kya hoga ki aapka health bhi affect nahi hoga aur bachcho ko unka taste bhi milega. Bachche jo hai unka jo hai totally starting the things with totally with the Indian culture and the Western culture. So we have to combine both to get the good immunity of our children. Even pasta, agar hum aaj pasta bana rahe hain, to pasta mein bhi hame kya karna hai ki plain pasta nahi khana hai bachche, we have to include all the vegetables along with the pasta, and with that also you try to have some fruits in combination. So that also we'll be discussing in further slides. See, you can see here sprouts I have shown, because these sprouts are very, very nutritious. They have B complex, they have vitamin C, they have zinc, and easy to digest. They have B12. So that is all nowadays when I see clinical reports of all the children and the parents, generally they are deficient either in vitamin B12, vitamin D. So vitamin D we can get good sources from our curds. Dahi se le sakte hum. Phir hum log idli, it's very healthy food. We can include all the fruits, all the seasonal fruits, and this by seeing only the colorful fruits, you feel like getting appetite and you feel like eating. And believe me, these all fruits, all sprouts, curds, they have a lot of nutrition in this that we will be discussing in coming slides. So now let's start investing in planning for buying the foods. Wo foods hame buy karna hai jo ki hame health de, preferring healthy recipes. Aur wo un foods hum kaise healthy recipes develop kar sakte hain jo ki hamara tradition hai, means old food aur new foods, hame dono combine karna hai, jo hamare traditional, jo hamare great parents the, forefathers, aur jo hame means 1000 years ago se they are maintaining their health, till today we can see a grandparent in our house is more strong than a child. I can bet on that. So this is the thing. So now we need to prepare healthy recipes, provided pleasant environment. See, environment play very important role in which environment you are eating food. And when we are eating our food in a stressful situation, we can't really
get all the digestive juices secreted for the digestion. So we need to eat in an atmosphere. We should give atmosphere pleasant. When we are eating, I request all the children not to watch the TV. Because when you are watching the TV, you don't know exactly what you are eating. So if you are eating a food, you should be aware of the nutrition too. आपको उसमें क्या क्या न्यूट्रिशन है वो सब जानना जरूरी है कि आपकी बॉडी को कितना प्रोटीन मिल रहा है, आपकी बॉडी को कितना कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, आपकी बॉडी की जरूरत क्या है, वो सब आपको जानना जरूरी है. सो व्हाट आई सजेस्ट कि वी शुड इन्वेस्ट, वी शुड ट्राई टू इन्वेस्ट इन आवर चिल्ड्रंस हेल्थ इंस्टेड ऑफ इन्वेस्टिंग फॉर द LIC पॉलिसीज और अदर इन्वेस्टमेंट. मीन्स प्रायर टू दैट आई वुड सजेस्ट यू शुड इन्वेस्ट इन योर चाइल्ड्स हेल्थ. See, when you don't invest, so how you can see the children, you can see totally shrink like and means no this thing enthusiasm, looks very depressed, very this thing like low profile. And when the child is really eating good, you can see how energetic he looks and how enthu he looks, full of energy, full of vision and everything. So this is my vision for investing in child, and I think from today all parents will have same vision for their children. So now let's see, we know eating food is our necessity, but what to eat and what to select in eating our thali, what should be there, it's an intelligent art, it's an art. So we'll try how we can achieve this our targets. Like first thing is sleeping well is first and most important thing, because nowadays I'm seeing children, they are awake whole night and they are then the whole day they are sleeping. So this is because of this corona, schools are not there. So we have literally means like become indisciplined more in our lifestyle. So I would request all of you to try to make a routine in this era also, because soon we'll be out of post COVID, and then we'll have to again resume our normal routine. We should drink lots of water, and we should be very active. Of course, healthy diets, as you know, it supports our immune system. So what all should be included, as we have discussed in previous slides, we'll discuss more detail. So improve our immunity, because immunity is such key. You need this thing to fight against all the diseases. And if you have good immunity, of course, you are healthy. Very few simple exercises I have tried to introduce, because these are without any this thing like guidance. We can do it on your own in our home. We should do these kind of stretches, so that will make our blood circulation totally for the all the organs going towards all the organs, good blood circulation, and that keeps us more energetic, and our self-esteem always on should be on a higher side. So just do simple exercises like stretching, and combine this with the yoga, it will be a wonderful thing. As you know, yoga is like total of making our whole body like as a one system. Let's see. And many of you must have, I think, faced this self-quarantine, or maybe means this thing, your nearby relatives or your friends, and they must be on isolation. So just to update on this also, I just included what WHO has recommended, few best this thing tips. This can be like best foods to buy. So that foods which gives you a good immunity, then develop recipes, and then make the plan in such a way that means we are able to follow. First, we need to prioritize exactly what food products we need to take into this. Then we need to prepare home cooked foods that is required. Advantages of taking this foods, this thing delivery options we can take, so we can follow the social distancing and we can keep ourselves safe. And of course, portion size is most important. Now comes the safe food handling, that is the most important, because the vaccine which enters in our body through our hands or through this thing our mouth, so we have to practice food this thing. We should even keep food this thing, storing the food also we should
see the temperature of our refrigerator, then use safe waters, and then separate the raw and uncooked food in the refrigerated. When those who are non-vegetarian, they should keep in mind ki raw meat and fresh foods, this should get separated. And always follow the principles of keeping hand, kitchen and utensil clean. Then comes how it can spread. Generally, this is a question been asked many times by all the patients also, and all the like those who knows us, because they ask this, how this spreads. Basically, this is a respiratory illness. It generally means when you are coughing, sneezing, it gets transmitted through person to person. So it is not this thing, no evidence for this virus to get transmitted by the food or the food picking. So that myth I wanted to tell you. This is a myth, it means many things it is through food or food packaging also it gets transmitted. No, it's a respiratory illness. So basically through sneeze, cough, cold. Then comes, I have seen in Indian says we know means we are very strong in our immunity because we have a variety in Indian culture, especially in the food, as we have seen in the beginning only. It means all the state have their specialty and they all have good this thing nutrients in their traditional food also that we can combine with our normal this thing, today's modern fast food. So by that means see in the world we could survive most. Indians are the strongest in the world that you can see through this slide. We have minimum death rate and we can really means as you know the previously means this top 10 diseases they were prevalent in the world and in this thing. So we also need to be fighting with all old diseases plus this corona. And everybody hears ki what actually this intermittent or Dr. Dixit diet or zero carb diets or fat diets or high protein diets or keto diets or celebrity diets means these are the every day we are hearing some or other person talking about because food is the most talkable topic. So everybody would say, oh, I want to lose weight. So I followed intermittent diet. I'm on zero carb diet. I have a high protein diet because I'm gymming and everything. But basically, these all diets are, I would say it's a fancy diets because what happens ki each and every diet you can follow for a short period, very short period, but for long period they are deficient in one or other nutrient. So what exactly the protein intake for the children's also and for the adults also, generally for the children's as they are growing age, so their protein intake is little more than the adults. So for adult, if I take 1 gram per kg body weight, then for the children, it will be more than that. Means you can take 1.2 to 1.5 gram per kg body weight. If adult having weighing 60 kg can have a 60 gram protein, but children can have 70 to 75 gram. These are the food items which we see every day, but we don't know what is importance of these foods. You can see tomatoes, soya beans, almonds, all this thing, whole pulses and fruits. See, they are the functional food. Why I tell them functional? Because they have a particular function in our body, good function. So you can see the functional foods, they are the conventional modified foods. We see them modified, modern, in modern way, in foreign countries also, you see, you make use of turmeric, they make use of this black pepper, they make use of tomatoes, they make use of almonds. So everyone should know ki when we are eating, if I'm eating 5 almonds or 10 almonds every day, I should know it has a rich source of proteins along with the vitamin E and zinc and all nutrients, magnesium I'm getting from that almond. If I'm eating tomatoes, it has a naturally occurring, it has a lycopene that is anti-cancerous. So you should include, whenever you feel hungry, children, you should eat tomatoes and it improves your acidity because many children, they don't realize that they have acidity, but they keep on eating chocolates, they keep on eating breads, pizzas and all those junk foods like Lay's, Kurkure, everything. And in that, if you combine this Indian foods and with the basic ingredients in that, believe me, you can be of good health. You can enjoy the health every day. You will not get sick. You don't have to go to run to doctor every now and then.
So you should include all these foods. There is source of either milk. Suppose if I'm taking a milk, I should know how much vitamin D and calcium I'm getting. That much knowledge, each and every child you should have. If you are eating nuts, if you are eating cashew nuts, you can have cashew nuts also because they are very good source of calcium. You can have a groundnut also because they are also Indian kajus. You can see those who can't afford cashew nut, they can replace it with the nuts. So you should have all this knowledge of this. Now, most important, everybody craves for the sugar. So we need to limit our sugar intake because sugar is the root cause for all the disease. Believe me, it's root cause. So you need to replace your sugar craving with the sweets, with the fresh fruits, with the frozen fruits. If you are taking frozen fruits, canned food, then don't take, I would suggest first thing not to take. If you are taking, then don't add the syrup. Sugar syrup nahi add karo uske andar. Then dry fruits kha sakte jabhi bhi aapko craving aati hai sugar ki. You can eat kishmish, you can eat dates. Same way, you should choose the desserts which are low in sugar. Bahut sugar wala nahi khai. Apne jo traditional recipes thi, kheer is most nutritious food. In place of this chocolate, in place of chocolates, same way, laddus are also nutritious if they are really made with jaggery and then coconut and then mixture of dry nuts. They are very, very, very nutritious. In place of these bars and all what this modern foods has given us. Same way, you need to limit sugar, salt. Because salt, nowadays you are seeing even kids, chote bachcho ko bhi pressure hota hai, blood pressure. So, humein salt bhi restrict karna hai. Salt restrict karne ke liye, humein salty foods band karenge to bhi chalega. And if you are taking salty foods more, suppose ek Lay's packet apne ka hai, I would suggest have lime water with that. Instead of going for Coca-Cola or any cola drinks, you try to have a lime juice. So, combine Indian and modern. Both the things you need to combine. And from today, I expect all the children to maintain a diary, what they are eating, then they are whether it is healthy or not, and then show it to your class teacher. I believe it will be a very good exercise. Then what exactly the fat intake? Everybody asks which oil I should eat, how I should eat. See, main thing is the preparation, how you are preparing the food. That is most important. The preparation, if I'm preparing food with taking vagar, lot of vagar, and then I'm adding all the masala and then I'm cooking for 10 minutes just to see the whether it's leaving the oil or not in the side. So that vagar gives us acidity. So what I suggest, you steam the food. First you have to steam it or you have to slightly saute it in the non-stick pan and then you pour the little oil for the just for the taste and for the essential amino acids which are body, fatty acids which our body require for particular function. So we need good fat, but in a healthy way. The cooking should be done in a such a way that that fat which solves our body's requirement, means our body require essential fatty acids. So those we can get either through fresh coconut. You can have a normal coconut, this groundnut oil. You can have sesame oil. You can have mustard oil. So all these you can really include in your diets. Then comes the what is trans fat. Everybody hears this word trans fat. Trans fat kya hota hai? Actually, jo oil hum repeatedly use karte hai, jaise batat pada samosa bahar se hum laye, wo log jo banate hai, wo oil reuse hota hai bar bar. Even biscuits. Biscuits mein bhi wo log jo karte hai, wo dalda ghee kaam mein lete hai. Iske liye hume wo fat hume avoid karna hai. Hume pizzas, cooking, crackers, ye sab cheez hume ekdam se hum band nahi kar sakte. But usko hum healthy way mein hum बना सकते हैं हम लोग को उसमें जो यूज करेंगे हम अमाउंट ऑफ फैट सो वी कैन रिस्ट्रिक्ट ऑल दिस व्हिच आर नॉट गिविंग हेल्थ टू अस एंड वी कैन इंक्लूड मोर ऑफ दिस वी कैन मॉडिफाई इन सच अ वे कि वी इंक्लूड मोर ऑफ हेल्दी टाइप ऑफ फैट्स सो दैट यू गेट अ गुड हेल्थ फाइबर बिकॉज मैंने देखा है बच्चे भी रोज मोशन पास नहीं करते हैं उनको भी कॉन्स्टिपेशन होता है उन्हें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है बिकॉज ये जो पिज्जा है
पास्ता है, फिर जो बिस्किट्स है, कुकीज है, डोनट्स है, ये सब चीज में फाइबर नहीं होता है। सभी बच्चे ध्यान से सुन लीजिए, इन सब में फाइबर नहीं होता है। इसके लिए जब भी आप बर्गर डोनट्स कुछ खाते हैं उसके साथ आपको कम से कम 3 से 4 फ्रूट की हेल्पिंग्स खाना जरूरी है और साथ में दही खाना जरूरी है। दही आपकी आंतों को स्ट्रांग बनाता है, आपकी जो इंटेस्टाइन है उसको स्ट्रांग बनाता है, उसमें हेल्दी बैक्टीरिया देता है और जो पैथोजेनिक बैक्टीरिया जिससे कि हमें डिजीज होती है वो बैक्टीरिया को भगाता है, वो बैक्टीरिया को मारता है। इसके लिए आपको फाइबर आपकी डाइट में होना बहुत जरूरी है। एंड ये जो 2-1.5 साल से हम सभी घर के अंदर कैद है, इससे बहुत सारी चीजें हमें अच्छी भी हुई है। मींस वी हैव लर्नड साइलेंट लेसंस, लाइक कि फैमिली टाइम्स कैसे करना चाहिए, फिर हमें कैसे हमें एक दूसरे को शेयर करना चाहिए, हमें गेम्स खेलना चाहिए, इंडोर गेम्स, हमें कुकिंग में सबको इन्वॉल्व करना चाहिए। बहुत सारी चीजें मींस जो हमें लेसंस मिले हैं वो इसके अंदर, वो भी मींस कमांडेबल क्रेडिटेबल है। तो वी शुड टेक गुड थिंग्स ऑल्सो एज ए लेसन फॉर फ्यूचर दिस थिंग। एंड ऑफकोर्स हम लोग खाना क्यों खाते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट चीज वो है कि हम क्यों खाते हैं और उसके पीछे क्या साइकोलॉजी है, ये जानना जरूरी है। जनरली क्या होता है कि अगर हमें कोई टेस्टी खाना दिखता है तो हमें एकदम से सलाइवेशन स्टार्ट हो जाता है। अच्छा एटमोसफियर, हम 7-स्टार होटल में जाते हैं, 5-स्टार, तो हमें एकदम से लगता है कि हम कुछ अच्छा खाएं। तो इसके लिए साइकोलॉजी होती है। अगर हम एटमोसफियर अच्छा नहीं है तो हमें भूख नहीं लगती, अगर हम थोड़ा भी स्ट्रेस में है तो हमें भूख नहीं लगती है। तो हमें वो चीज, वो सब चीज हमारी हेल्थ पे अफेक्ट करती है। अगर हम बिल्कुल ऐसे बिना में सोचे समझे हम खाना खाते हैं, जस्ट बिकॉज मैं टेंशन में हूँ अपने डाइट, मींस आई एम जस्ट ईटिंग बिकॉज टू ओवरकम दैट टेंशन, उससे भी मुझे बहुत सारा वेट बढ़ जाता है। आजकल के बच्चे बहुत सारे दे डोंट रियलाइज एंड दे स्टार्ट, दे कीप ऑन ईटिंग व्हाइल सीइंग द टेलीविजन और मे बी यूट्यूब। सो देयर आर सो मेनी थिंग्स टुडे सोशल नेटवर्क्स में कि हमारा माइंड टोटली डिस्ट्रैक्टेड रहता है। तो वो चीज हमें ध्यान में रखना है कि मीन्स हमारी जो हम खाना खा रहे थे हम क्यों खा रहे हैं, हमारा उसके पीछे हमारी जो एक्चुअली साइकोलॉजी, ट्राई टू अंडरस्टैंड। और उससे अगर हम बहुत वाइजली हमारी फूड चॉइसेस करेंगे, उसके साथ साथ अगर हम कंपल्सिव ईटिंग बिहेवियर को कंट्रोल करेंगे तो हमारा वेट गेन नहीं होगा, हमें जो एक फीलिंग होगी, हमें एक कामनेस की फीलिंग रहेगी, हमारे एनर्जी लेवल्स हाई रहेंगे बिकॉज वी आर ईटिंग फूड्स विच गिविंग अलर्टनेस, विच आर गिविंग एनर्जी टू अस। यू कैन मेक योर ओन पिरामिड, दिस इज अ पिरामिड, यू कैन सी ब्लू कलर। ब्लू कलर जो है वो हमारा सीरियल ग्रुप है, मतलब हमें रोटी और राइस का हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो हमारा 60% जो कैलोरीज है वो हमारी ये ब्लू वाले बॉक्स से आनी चाहिए। उसके ऊपर जो बॉक्स है उसके अंदर जो है प्रोटीन्स का है वो, तो हमें प्रोटीन्स हमें उससे थोड़ा कम लेना है। उसके बाद हमारा वेजिटेबल्स है, वेजिटेबल्स एंड प्रोटीन्स दोनों हमें एक कॉम्बिनेशन में रखना है कि फाइबर अच्छे से हो, और फाइबर अच्छे से होगा प्रोटीन जो हमारी डेली रिक्वायरमेंट है, क्योंकि बॉडी में हमारे प्रोटीन्स रिजर्व्स नहीं होते हैं, तो हमें रोज की प्रोटीन हमें हमारे डाइट से ही मिलना चाहिए। तो ग्रोइंग बच्चों के लिए प्रोटीन्स अच्छा होना चाहिए, प्रोटीन्स के साथ साथ वेजिटेबल्स और उसके साथ साथ फैट्स एंड ऑयल, और फिर लास्ट में जो टॉप मोस्ट है वो हमारा शुगर, क्रेविंग फॉर दिस थिंग। उसमें है ना, मैं चाहूंगी कि आप डेट्स इंक्लूड करें, जैगरी इंक्लूड करें, किशमिश इंक्लूड करें, फ्रूट्स इंक्लूड करें, वो सब चीज इंक्लूड करें, जिससे कि आपको एज ए यू बिकम अ गुड हेल्दी इंडिविजुअल। दीज आर द सिंपल ड्रिंक्स, जनरली वी गो फॉर कोका कोला, पेप्सी और दिस थिंग। आई एम नॉट अगेंस्ट एनी ड्रिंक, बट वी शुड बी वाइजली टेकिंग। सो यू कैन इंक्लूड दिस बीट रूट जूस, यू कैन इंक्लूड टर्मरिक टी, यू कैन इंक्लूड आमला ऑरेंज, यू कैन हैव अ नॉर्मल फ्रेश बटर मिल्क, छाछ जो अपना इंडियन कल्चर में बहुत ही फेमस है, बटर मिल्क, एंड दैट इज वेरी गुड फॉर योर हेल्थ, फॉर स्टमक हेल्थ। देन यू कैन हैव काढ़ा इफ यू आर फीलिंग लाइक थ्रॉट इन्फेक्शन और समथिंग, इट्स वंडरफुल काढ़ा। यू कैन ऐड इन दिस, तेज पत्ता डाल सकते हैं, तुलसी पत्ता, लवंग डाल सकते हैं, थोड़ा सा जिंजर डाल सकते हैं और उसको बना सकते हैं। फिर टर्मरिक जो हम रोज खाने, कुकिंग में पेरेंट्स जो सुन रहे हैं वो रोज टर्मरिक डालते हैं, लेकिन आपको मालूम है टर्मरिक हमें कितनी सारी बीमारी से बचाता है। लहसुन जो हम काम में लेते हैं वो हमें कितनी सारी बीमारी से बचाता है। लहसुन के अंदर भी एक एंटी इंफ्लेमेटरी
प्रॉपर्टी होती है, एंटीवायरल प्रॉपर्टी होती है, जो कोविड पेशेंट से कोरोना के टाइम जो हमें इन्फेक्शन आता है, अगर हम गार्लिक रोज खा रहे हैं तो हमें इन्फेक्शन से दूर रखता है, हमें हल्दी हमारे बॉडी को इन्फेक्शन से दूर रखती है, इसमें करक्यूमिन नाम का एक जो कंपाउंड होता है वो एंटीऑक्सीडेंट एंटी इंफ्लेमेटरी होता है। करक्यूमिन को यूज में लेके बहुत कंपनी ने उनके कैप्सूल्स भी बनाए हैं, तो हमें नेचुरली मिल रहा है, हल्दी भी लहसुन भी दोनों ही आप रोज अपने डाइट में जो लेते हैं, तो आप अभी जब भी खाएंगे तब देखिएगा आपके खाने में टर्मरिक है कि नहीं, गार्लिक है कि नहीं। देन विटामिन डी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे बोन्स के लिए, हमारी इम्यूनिटी के लिए, जिंक भी इम्पॉर्टेंट है हमारे ब्रेन फंक्शंस के लिए, ओवरऑल हमें इम्यूनिटी देने के लिए, तो हमें ये सब हमारे जो डेली जो हमें मार्केट में जाते हैं, हम रोज देखते हैं, फ्रूट्स देखते हैं, कैप्सिकम्स देखते हैं, ब्रोकोली देखते हैं, एवोकेडोज, जिंजर, ये सब चीजें जो है दे आर वेरी गुड सोर्स ऑफ जिंक, और जिंक से हमें फ्लू भी जल्दी नहीं लगता अगर हम जिंक हमारे नेचुरली डाइट में मिल रहा है, हमें कोल्ड जल्दी नहीं होता है, और जिंक से हमारे जो WBC जो हमारी सेना है, हमारे ब्लड में WBC होते हैं, वाइट ब्लड सेल्स, वो जो फाइट करते हैं इन्फेक्शन को, उससे बहुत उसके लिए जिंक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सभी बच्चे आज से ये सब नोट्स बना लीजिए कि आपको क्या क्या आपकी डाइट में रोज होना चाहिए, एंड आई थिंक ऑल चिल्ड्रन मस्ट बी हैविंग देयर रोल मॉडल, मे बी सम सेलिब्रिटी और मे बी सम हीरोज और मे बी सम वन क्रिकेटर और दिस थिंग और मे बी सम एक्ट्रेसेस, सो आई वॉन्ट कीप योर रोल मॉडल इन फ्रंट एंड बी लाइक मोर दिस थिंग ईटिंग गुड फूड एंड बी लाइक देम। बेरीज दे आर वेरी स्वीट, सो phosphorus, potassium, iron, copper, vitamins, vitamin A, B, C, all the vitamins name berries has. So whenever berry season is there, try and have berries. These are immunoboosting, very good. It has a polyphenol contained जो कि एंटीऑक्सीडेंट्स आप याद रख सकते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं सारे बेरीज में, तो सारे कलरफुल बेरी जरूर लाइए और अपनी हेल्थ में इन्वेस्ट करिए। आप जो पॉलिसीज लेते हैं, जो SIPs म्यूचुअल फंड सब में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन बिलीव मी कीप इन्वेस्टिंग इन दिस हेल्थ। विटामिन बी most important now it is I'm seeing many of them are having B12 deficiency, so believe me roz ek kela khaiye, do kela khaiye, uske sath mein aap eggs le sakte jo eggs khate hain, orange juice lijiye, peanut butter, peas, spinach, whole grain foods, ye sare B complex, B jitne B family se hai sabhi B vitamins inme mil jayenge aapko, B1, B2, B6 sabhi mil jayenge। फिर विटामिन सी देखिए, कितने सारे यूजेस है विटामिन सी, जिनको बहुत सारे बच्चों में भी अस्थमा होता है, तो उनका जो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है विटामिन सी वाले फूड्स खाएंगे तो वो कम होता है, बिलीव मी। एंड दे कैन हैव ऑरेंजेस, लाइम, लेमन, एवरीथिंग दे कैन हैव, इवन दे शुड हैव फ्लैक्स सीड्स, दे आर वेरी गुड फॉर एस्थमेटिक पेशेंट, फ्लैक्स सीड्स, सो दे फ्लैक्स सीड उसके साथ में काला तिल और अलसी दोनों कंबाइन करके उसका पाउडर आप रोज लीजिए, बहुत ही फायदेमंद है। और विटामिन सी का जो रिचेस्ट सोर्स है वो आंवला ही है, हमारे इंडिया में आंवला बहुत मिलता है, तो हमें आंवला रोज लेना चाहिए। विटामिन ए जो हमें आंखें हमारी आंखों को अच्छा रखता है, हमारी रोशनी, आंखों की रोशनी, उसके लिए विटामिन ए जरूरी है। ये विटामिन ए हमें गाजर से, कोई भी आप येलो ग्रीन कलर की सब्जी फ्रूट्स देख लीजिए, वो सब में विटामिन ए होता है, और ये जो है हमारे टिश्यूज और मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट करता है एंड एक्ट्स एज ए बैरियर टू बैक्टीरिया को एंटर नहीं होने देता हमारी बॉडी में, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है विटामिन ए। अभी नेक्स्ट है जो इम्यूनिटी, ये सभी जो हमने देखे वो भी इम्यूनिटी ही बूस्ट करते हैं, पर उसके साथ साथ वॉलनट जो अखरोट है, फिर उसके बाद सनफ्लावर सीड्स है, बादाम हमने ऑलरेडी बात किया, हेजलनट्स है, पीनट बटर, ये भी हमने बात की, तो ये सब में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, विटामिन ई होता है, विटामिन जिंक होता है, तो आप खाली इतना ही याद रखिए ये खाने से हमें विटामिन ई, विटामिन जिंक एंड सारे न्यूट्रिएंट्स, मल्टी न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। अच्छा, ये ड्रिंक है अभी मार्केट में भी अवेलेबल है, मॉल्स में यू विल सी केफीर करके, बट इसको आप बटर मिल्क से भी रिप्लेस कर सकते हैं छाछ से, बिकॉज ये फर्मेंटेड फूड होता है जो कि हमारे बॉडी में स्मॉल इंटेस्टाइन में हेल्दी बैक्टीरिया लेके आते हैं, और उसके साथ में बोन हेल्थ भी इम्प्रूव होती है और कैंसर जैसी बीमारियों से हमें दूर रखता है, तो इसके लिए हमारी बॉडी में ये सब फूड्स हमें इंक्लूड करने हैं।
इनमें प्रीबायोटिक होता है, प्रोबायोटिक होता है. जनरली आप रोज सुनते होंगे, अरे प्रोबायोटिक है इसमें, प्रीबायोटिक. पर होता क्या प्रोबायोटिक, सिंपल वे में समझिए, प्रोबायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं. लाइव एक्टिव कल्चर्स जो कि हमें हेल्थ देते हैं और हमारी बॉडी से बीमारी को दूर करते हैं. आप घर पे सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, ये जरूर ग्रो करिए. आप ये तो स्प्राउट्स है इसका मूंग का, पर आप सेम में वीट ग्रास उगा सकते हैं. वीट ग्रास और गेहूं को सोक कर दो, फिर उसको मिट्टी में डाल दो, सोक वाले गेहूं, और वो गेहूं से जो ग्रास निकलेगी वो वीट ग्रास आप लोगों के लिए बहुत अच्छी है. ये तो स्प्राउट्स है. अच्छा, फिर हमें जो काम, हम घर पे फ्रूट्स लाते हैं मार्केट से, वेजिटेबल जो सभी लाते हैं, उसको हमें कैसे यूज में लेना चाहिए. एक्चुअली रनिंग वाटर में अगर आप वॉश करते हैं तो बेस्ट है, और नहीं तो उनको पानी में रख दो थोड़ा टाइम, आधा एक घंटा, और फिर वो पानी से निकाल के आप यूज में ले सकते हैं, जिससे सारे पेस्टिसाइड्स का इफेक्ट चला जाता है. सेम वे हम बाजार से जो भी ग्रोसरीज वो लाते हैं, तो वो भी हमें देखना है कि जो ग्रोसरी हम ला रहे हैं, जो पैकेट्स जो है, वो सबको हम सैनिटाइज करके और फिर हम उसको काम में ले घर पे. हेल्दी बार्स आप घर पे भी बना सकते हैं, सारे न्यूट्रिएंट्स इसमें मिल जाते हैं. इसमें आप बादाम ले सकते हैं, काजू ले सकते हैं, पीनट ले सकते हैं, ओट्स ले सकते हैं. ओट्स के साथ में आप सारे सीसम, ब्लैक सीड्स, ये सब ले सकते हैं, तिल, और ये रोस्ट करके और उनको बाइंड करके बार की शेप में बनाइए. ये सबसे अच्छा एनर्जी बार है, बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा है, और जो लोग वेट लॉस कर रहे हैं इन बिटवीन मील्स वो लोग ले सकते हैं पेरेंट्स भी. यू कैन सी अनार का जूस कितना अच्छा लग रहा है. अनार के जूस में बहुत सारी मीन्स एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, हार्ट के लिए बहुत अच्छा आता है. अनार जूस काम में लीजिए. फिर ये बेबी स्पिनिच है, इसमें मैंने फ्रूट्स और ये सैलेड रेसिपी बनाई आप लोगों के लिए. ये भी मतलब लाइक मॉडर्न फूड है, मॉडर्न फूड में हमने इंडियन फूड्स कम्बाइन किए हैं. सेम है, यू कैन मेक चीज पनीर रोल्स फॉर योर चिल्ड्रन, टिफिन रेसिपीज. अभी तो टिफिन की जरूरत नहीं है, तो फिर भी यू कैन कीप दिस इन माइंड एज अ रोल. बच्चे जो हाथ पे पकड़ के खा सकते हैं उनको बहुत अच्छा लगता है. इसमें आप पनीर अंदर फिलिंग करिए, पनीर के साथ वेजिटेबल्स भी डालिए. ये आप फ्रेंकी जैसे भी बना सकते हैं, तो बच्चे खुश होंगे क्योंकि आप रोटी को फ्रेंकी जैसे बना के दीजिए. सेम वे आप ओट्स या नॉर्मल दलिया बनाइए, उसमें बनाना डालिए, तो दोनों कॉम्बिनेशन हो जाएंगे. और उसमें थोड़ा ड्राई फ्रूट्स भी डालिए, बच्चों का पेट 2-3 घंटे तक भरा रहेगा. फिर ब्रोकोली जो कॉन्टिनेंटल फूड है, ब्रोकोली, रेड कैबेज, और ये उसमें आप थोड़ा सा इंडियन फ्लेवर देके फ्लैक्स सीड्स रोस्ट करके डालिए, सीसम रोस्ट करके डालिए. बिकॉज बच्चों में भी डायबिटीज मैंने देखा है आजकल, तो डायबिटीज बच्चों के लिए भी और नॉर्मल जो वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट रेसिपी है, बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी. सबके मुंह में पानी आ रहा होगा जरूर. ये टाइम भी ऐसा है, लंच टाइम जल्दी आने वाला है. ये सब रेसिपीज आप इंक्लूड कर सकते हैं, मैं शेयर कर दूंगी सब रेसिपीज. ये मैंने बॉइल्ड पटेटो लिए हैं, उसको बेक कर लो और उसपे थोड़ा सा ये डाल दो अनार, हो लिए दिखने में भी अच्छा होना चाहिए फूड. और साथ में आप ये भी ले लीजिए, जो छोटे छोटे स्पिनिच जैसे और थोड़े से ग्रीन्स, कैप्सिकम सोटे करके, स्टीम करके, उसको सैलेड जैसे, उसमें फ्रेंच फ्राई थोड़ा सा मिक्स करके, तो बच्चों को लोगों का फ्रेंच फ्राइज भी खा रहे हैं और सैलेड भी खा रहे हैं. यू कैन मेक पेटीज ऑल्सो, आलू का पेटीज बना सकते हैं. सो जस्ट वॉन्टेड टू टेल कि फूड जो है वो ऐसा मैकेनिज्म है बॉडी के अंदर एक, कि हमारे फीलिंग जो होती है, स्ट्रेस फीलिंग है, बोर फीलिंग है, एंग्जाइटी फीलिंग है, कोई भी फीलिंग को दूर करने के लिए हमें खाना चाहिए. सो वी शुड ईट गुड फूड एंड इम्प्रूव आवर सेल्फ इमेज. दिस इज अ वेरी चैलेंजिंग टास्क टू ईट हेल्दी, एज यू मस्ट हैव रियलाइज्ड, एंड कीप इन्वेस्टिंग इन योर हेल्थ, आई वुड से एवरी टाइम. मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज डिस्ट्रेस यूर सेल्फ बाय प्रैक्टिस. मेडिटेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर किड्स स्पेशली, बिकॉज उनका माइंड बहुत जल्दी इधर उधर जाता है. उनको एक जगह बैठा के उनको अच्छे म्यूजिक के साथ में आप भी मेडिटेशन करिए और उनको भी मेडिटेशन कराइए. दिस इज माई टेक अवे मैसेज कि कोई भी डाइट लीजिए पर सभी न्यूट्रिएंट को बैलेंस करना जरूरी है. तो इसके लिए आपको बैलेंस मील खाना है, अपनी लाइफ को भी बैलेंस करना है. थैंक यू वेरी मच.
Thank you, ma'am. Now we'll take a few questions which were raised during the session. There's a question from Asutosh Pandey on our live streaming YouTube channel. He's asking, is eating fruit jam useful? Is eating fruits? Fruit jams. No. See, fruit jam is a good, I would say item. But if we are taking in a balanced way, if suppose I'm eating with the chapati, I'm putting a 1 or 2 scoop in the chapati, then it's okay. Otherwise, because it is made, of course, it is a processed food. And the whatever fruits being used in that, they lose their property. Because fruits, if eaten in a natural form, they give the best advantage. So we need to eat jam, of course, because we have to satisfy our taste buds also. So try to eat jam with the chapati roll. That will be better in place of eating jam with the breads. Ma'am, next question we have from Meenal and Mahima and Aryan Kausik. How much amount of oil we should use in food? Basically, oil requirement is the minimum for us. Suppose I'm eating at 2000 calories, so I need only 10 to 15% from my calories from my oil. So that actually, if I'm including any oil, maybe coconut oil, maybe groundnut oil, maybe sesame oil, rice bran, any oil, 2 to 3 teaspoon oil is enough in a day. And along with that, I need to include good fat that is naturally occurring. Like I can have a malai. You can include doodh ka malai. No problem. It has vitamin E also. You can include fresh coconut. You can include groundnut because they are oil seeds. You can include flax seeds. You can include sesame seeds. So include all natural oil seeds and have this thing ready to eat oil also. So combination of that, you can have approximately 3 to 4 teaspoon, you can stretch it, this thing, oil, and rest you include the natural fats which is naturally occurring in the oil seeds. Thank you, ma'am. And next question, ek bachchi hai ma'am, Megha Raj. Unhone pucha hai ki wo trans fat ke baare mein janna chahti hai. What is trans fat? हाँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये. देखो, ट्रांस फैट क्या होता है, जो ऑयल बार बार गर्म होता है ना ऑयल, तो उसमें उसके सारे गुण खत्म हो जाते हैं, वो नष्ट हो जाता है. ऑयल की जो प्रॉपर्टी वो नष्ट हो जाती है. तो जो ट्रांस फैट होता है वो यही होता है कि वो काला काला होने लगता है. आप देखिए, कभी भी 5-6 बार हमने ऑयल रीहीट किया, उसमें भजिया बनाया, उसमें समोसा बनाए, उसके अंदर हमने दूसरे पकौड़े बनाए, उसके अंदर हमने आलू फ्राई किया, और वो ऑयल जब भी हम देखते हैं तो उसमें थोड़ा नीचे काला काला लेयर आ जाता है. तो वो मतलब कि वो ट्रांस ऑयल हो गया, वो ट्रांस फैट हो गया. तो वो ऑयल हमें नहीं काम में लेना चाहिए, क्योंकि वो ऑयल खाएंगे तो हमारे कोलेस्ट्रॉल, हमारी जो बॉडी में जो आर्टरीज होती है उसमें कोलेस्ट्रॉल जमने लगता है, और वो ही कोलेस्ट्रॉल से हमें हार्ट डिजीज आती है, और हार्ट डिजीज से ही रिलेटेड है हमारी बॉडी का फिर ब्लड सर्कुलेशन. अगर हमारे ब्रेन को, दूसरे ऑर्गन्स को नहीं मिलेगा तो हमें बहुत सारी बीमारी उसी के कारण आती है. तो मेघाराज, उम्मीद है कि आपको ट्रांस फैट के बारे में जानकारी मिल गई होगी. मैम, एक पेरेंट का क्वेश्चन है, सर्विका बंदूगा. इनका कहना है, इन्होंने सुना है कि नॉनस्टिक यूटेंसिल्स में टेफ्लोन कोटेड होते हैं जो कि हेल्थ के लिए हार्मफुल होते हैं, तो क्या नॉनस्टिक में खाना बनाना चाहिए? एक्चुअली तो नहीं बनाना चाहिए, लेकिन अगर आपको दूसरे मीन्स चॉइस नहीं है तो आप टेम्परेरी टेफ्लोन कुकिंग वो नॉन स्टिक ले सकते हैं टेम्परेरी. बट इवन आई वुड सजेस्ट कि वी कैन स्विच ओवर टू अर्दनवेयर. अर्दनवेयर जो हमारी मतलब हमारी खुद की इंडियन कल्चर है अर्दनवेयर, तो अर्दनवेयर में आप कुक कर सकते हैं, या नॉर्मल स्टील की कढ़ाई जो होती है उसमें कुक कर सकते हैं, और बेस्ट है आयरन वेसल के अंदर, तो उससे हमें आयरन भी मिलता है हमारी बॉडी को. एंड रियली इवन आई वुड नॉट सपोर्ट फॉर टेफ्लॉन कुकिंग. थैंक यू मैम. एक नेक्स्ट क्वेश्चन आया है मैम कि एक मिसेस किरण कुमारी ने एक क्वेश्चन पूछा है कि क्या वो अपने बच्चे को घी दे सकती हैं तेल के जगह पे? कैन आई गिव घी टू माई चाइल्ड इंस्टेड ऑफ ऑयल? यस, घी इज गुड. एक्चुअली घी इज गुड, पर खाली प्रोवाइडेड जो घी है ना, या तो हम मतलब सोर्स ऑफ घी जानना जरूरी है कि वो प्योर है कि नहीं.
प्योर घी होना चाहिए, बिकॉज सभी चीज में एडल्ट्रेशन होता है। तो या तो आप घर पे अगर इतना दूध लेते हैं कि उसकी मलाई सा बना सके और थोड़ा मार्केट से सप्लाई ले लें, तो यू कैन मेक अ कॉम्बिनेशन और जस्ट फाइंड आउट कि फ्रॉम वेयर यू आर बाइंग द घी। इट शुड बी मेड प्योरली, मतलब आउट ऑफ दैट बटर विच इज रिमूव, मक्खन जो निकलता है ना मलाई, उसी का ही बना हो, उसमें एडल्ट्रेशन नहीं है। बाकी घी रिप्लेस कर सकते हैं, बिकॉज घी इज रियली रिक्वायर्ड फॉर ऑल ऑफ अस। मैम एक क्वेश्चन एक बच्चे का है, आर्यन कौशिक का, कि आई थिंक उस बच्चे को कुछ आई साइट में कुछ प्रॉब्लम्स, तो उन्होंने क्वेश्चन पूछा है कि विच फ्रूट्स आई हैव टू ईट बिकॉज ऑफ टू जस्ट टू ब्राइटन द आई साइट को बढ़ाने के लिए कौन सी फ्रूट्स लेनी चाहिए। हाँ, विटामिन ए रिच लेना चाहिए, उसमें पालक ले सकते हैं, वो उसमें गाजर जो सीजन गाजर है वो बहुत अच्छा होता है, और बीट ले सकते हैं, जितने भी ग्रीन कलर्स के लाइक मेथी वेजिटेबल्स है, बचौली भाजी है, फिर साथ में जो ये अपने ड्राई फ्रूट्स में कैश्यू नट्स है, जो बादाम है, ये सभी वो अपने आई साइट को इम्प्रूव करने के लिए रोज ले सकती है। आंवला भी ले सकती है, बिकॉज जितने भी ग्रीन कलर और येल्लो कलर्स के जो फ्रूट्स वेजिटेबल है उन सब में विटामिन ए होता ही है, पर बेस्ट है कैरेट स्पिनच। थैंक यू मैम। एक अगला क्वेश्चन आया है मैम, आशुतोष पांडे ने एक क्वेश्चन फिर से पूछा है कि हम इंडियंस को स्पाइसी फूड खाना बहुत पसंद है, तो क्या स्पाइसी खाना हेल्थ के लिए अच्छा है। बहुत अच्छा है स्पाइसी खाने में, खाली आपको इतना ही ध्यान रखना है कि आपको बाहर के रेडीमेड पैकेट मसाले नहीं लेना है। आपके लिए लौंग अच्छा है स्पाइसी खाना बनाने के लिए, ब्लैक पेपर अच्छा है, सिनेमन डाल सकते हैं आप, ग्रीन चिली खा सकते हैं, रेड चिली खा सकते हैं। खाली जो पाउडर्ड मसाले बाहर के जो आते हैं मार्केट से पाउडर्ड मसाले, वो मत काम में लीजिए, बिकॉज वो एसिडिटी करते हैं। पर जो हम खड़ा मसाला काम में लेते हैं, आखा मसाला, या घर पे जो हम बनाते हैं गरम मसाला पीस के, जो एक खुद के काम के लिए बनाते हैं, वो आपके लिए बहुत अच्छा है, और आप स्पाइसी खाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैम एक क्वेश्चन है प्रिया भदानी जी का, उन्होंने पूछा है कि बच्चों को मिल्क कितनी बार और कितनी क्वांटिटी में देना चाहिए। हाँ, बच्चों को एक्चुअली बच्चों की जो रिक्वायरमेंट है उनकी जो एज के हिसाब से रिक्वायरमेंट होती है, पर अप्रोक्सीमेटली 500 टू 1000 मिलीग्राम रोज उनकी बॉडी में कैल्शियम की रिक्वायरमेंट है। तो इसके लिए वो एक कप दूध सुबह में और एक कप शाम को, मीन्स लाइक 200 ml इन द मॉर्निंग और 200 इन द इवनिंग, और दोनों टाइम दही, एक एक बाटी दही, दही और दूध दोनों उनको टोटल मिला के हाफ अ लीटर तक दे सकते हैं। डिपेंड्स ऑन द इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ द हाउस, अगर नहीं दूध दो बार दे सकते हैं तो आप लीफी वेजिटेबल्स इंक्लूड करिए, छाछ इंक्लूड करिए, बट मेक अ बैलेंस के उतना मींस कैल्शियम मिल जाए। बिल्कुल, जो जो बच्चे दही के बारे में क्वेश्चंस कर रहे थे, तो मैम के इस जवाब से आपको आपका आंसर मिल गया होगा। और एक अगला क्वेश्चन आया है मैम कि फ्रूट्स लेने का सबसे प्रेफरेबल टाइम क्या होना चाहिए, सबसे अच्छा समय क्या होना चाहिए फ्रूट्स लेने का। मैम हाँ, फ्रूट लेने का सबसे अच्छा समय पूछो तो सुबह उठते ही ब्रश करने के बाद एक फ्रूट खा लो आप, और फिर खाने के 2-3 घंटे के बाद आप फ्रूट्स ले लो, या फिर रात को सोने के पहले भी खा सकते हैं। बिकॉज देयर इज अ मिथ कि रात को खाने के पहले फ्रूट नहीं खाना चाहिए, वो गलत है। फ्रूट आप एक्चुअली कभी भी खा सकते हैं, लेकिन बेस्ट टाइम है सुबह ब्रश करने के बाद आप खाली पेट एक बाउल भर के कोई भी फ्रेश फ्रूट खा लो, आपका पूरा दिन अच्छा जाएगा। यस मैम। एंड एक क्वेश्चन है हरिहर सिंह का कि बच्चों को हम चाय क्यों नहीं दे सकते, क्योंकि वो सुनते हैं कि वो बहुत हानिकारक है, उनकी माँ कहती है कि बैड थिंग फॉर यू, तो ऐसा क्या है चाय में। हाँ, नहीं नहीं बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत थॉटफुल क्वेश्चन है। एक्चुअली चाय जो होती है ना, चाय बनाने के तरीके पे ज्यादा हमें ध्यान देना है। जो चाय, अगर हमने चाय का पानी गर्म किया और उसमें चाय पत्ती डाल के गैस बंद कर दो आप, और फिर दूध अलग से गर्म करके वो चाय गर्म पानी में डाली, जो कि हम इंग्लिश टी बोलते हैं उसको, वो चाय सेहत के लिए बुरी नहीं है। पेरेंट्स दे सकते हैं अपने जो को, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो चाय में हम पत्ती, दूध, फिर गरम मसाला, फिर शक्कर सब डाल के जो काढ़ा बनता है चाय का, जो एकदम काढ़ा उबलता रहता है 10-15 मिनट, वो चाय बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए हानिकारक है। तो चाय का जो पीने का तरीका है वो अलग होना चाहिए, मीन्स आपको गर्म पानी करके और गैस बंद कर दो, चाय पत्ती डाल के उबालिए मत,
क्योंकि वो गर्म पानी में चाय का जो डिकॉक्शन है वो आ जाता है, और फिर अलग से गर्म दूध डाल के और लास्ट में जब कप में लेते तभी शुगर मिक्स करिए, शुगर या जैगरी वो चाय बच्चों को दे सकते हैं। चाय हानिकारक नहीं है, खाली उसकी प्रिपरेशन पे ध्यान देना है। मैम एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है कि जो बच्चे वेजिटेबल और फ्रूट्स नहीं खाते हैं उन्हें कैसे आदत दिलाएं बच्चों को? हाँ, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए जो वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं ना, तो उनके लिए बेस्ट है कि उनको जो वेजिटेबल्स है ना, या तो आप थेपला बना के दो, पराठे के अंदर मिक्स करके दो, और या फिर वो वेजिटेबल्स को जूस बना के दे दो उनको, एक ग्लास जूस। सेम वे फ्रूट्स में भी, फ्रूट उनको मिल्क शेक जैसे ले सकते हैं फ्रूट्स, अगर प्लेन फ्रूट नहीं पसंद है तो उनका फ्रूट का स्मूदी बना के दे सकते हैं, मतलब उसका है ना ट्रांसफॉर्म करके दे दो आप उसको, वो सेम एज सच फोर्स मत करिए उनको, आप इन्हें कुछ अच्छा चीज बना के टेस्ट डेवलप करिए। टेस्ट डेवलप करेंगे तो ऑटोमेटिक उनको फिर लगेगा अरे इसमें क्या क्या डाला है, तो वो जब भी इंटरेस्ट लेंगे इट मीन्स कि वी आर गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। तो जब भी बच्चे इंटरेस्ट लेने अरे ये तो उसमें मुझे बहुत अच्छा लगा, मम्मी आज आपने क्या बनाया था, पैटीज बनाया मैंने, सपोज पैटीज के अंदर मैंने वेजिटेबल्स सारे ग्रेट करके और एकदम पीस के डाल दिए, तो वो उसको टेस्टी, उसको खाली टेस्ट आएगा पर उसको वेजिटेबल दिखेंगे नहीं। तो इस फॉर्म में काम मैंने मम्मी की, मम्मियों को मतलब उनको थोड़ा सा इनोवेटिव होना पड़ेगा मम्मियों को कि मैं अपने बच्चों को ये सब चीज कैसे हिडन वे में उनको दे सकूं। बिल्कुल मैम। और एक अगला क्वेश्चन है मैम कि अभी एज अ ग्लोबल पेंडेमिक चल रहा है कोरोना, तो उसमें बच्चों के लिए खास तौर पे उनको किस तरह का खाना दिया जाए इस पेंडेमिक से उनको बचाने के लिए? हाँ, उनको बचाने के लिए सबसे पहले तो फ्रेश फूड बनना चाहिए, मींस जैसे सुबह नाश्ते में पराठा दे दो आप, पराठे में आप आलू डाल दो चलेगा, पनीर डाल दो, वेजिटेबल्स डाल दो, और अगर पराठा नहीं पसंद है नॉर्मल रोटी सब्जी लेते हैं, नाश्ता बेस्ट नाश्ता रोटी सब्जी का, नहीं तो जिनका जो कल्चर है इडली, मींस साउथ इंडियन से तो इडली खा सकते हैं, डोसा ले सकते हैं, नॉर्मल मींस जो है पंजाबी लोग है तो पराठा लेते हैं, और दूसरे जो है मतलब जो नॉर्मल प्रेफर करते हैं मॉडर्न फूड्स लाइक कॉर्नफ्लेक्स व्हीट फ्लेक्स, जो उसके साथ में फ्रूट्स मिक्स करके और आप दूध के साथ दे सकते हैं नाश्ता। फिर उनको लंच और डिनर में नॉर्मल खाना जो घर पे बनता है, और अगर उनको कभी टेस्ट चेंज भी करना है तो आप सेम में जैसे मैंने बोला कि जैसे पाव लेना है तो पाव के साथ आप वेजिटेबल्स ज्यादा दीजिए, उनको फीलिंग्स उस ढंग से बनाइए, पेटीज है या भाजी है जिसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स जाए उसी में आप चीज डाल दो, तो बच्चों को लगेगा कि मैंने भाजी मीन्स चीज वाला भाजी खाया मैंने, या मैंने चीज पराठा भी बना के दे सकते हैं उनको, तो दाल चावल दे सकते हैं जो नॉर्मल मील्स है उनको ही थोड़ा सा लाइक वी हैव टू मेक अ कॉम्बिनेशन, दो मीन्स लाइक कलरफुल मील, थोड़ा सैलेड इंटरेस्टिंग बना दिया, थोड़ा दही को रायता जैसा बना दिया, तो ऐसे उनको इंटरेस्टिंग बना के दीजिए। सैंडविचेस बना दिए, सैंडविचेस में आपने स्पिनिच डाल दिया, पनीर डाल दिया, तो वो उनको न्यूट्रिशन भी मिलेगा और उनका टेस्ट भी सेटिस्फाई होगा। उनको ग्रिल सैंडविचेस दे दो बिकॉज दे वॉन्ट समथिंग हॉट एंड क्रिस्पी, तो वो हिसाब से उनको आप चाट जैसा बना के दे सकते हो, चाट खट्टा मीठा, वो चाट में भी आप स्प्राउट्स डाल दो, तो उससे आपको बहुत मतलब बच्चों को भी लगेगा हमने कुछ अच्छा खाया। मैम एक क्वेश्चन आया है सर्विका बंधु जी का, क्या हेल्थ ड्रिंक स्वास्थ्य के लिए अच्छा है? हेल्थ ड्रिंक जो घर पे हम बनाते वो हेल्थ ड्रिंक अच्छे हैं, बाकी जो रेडी टू ड्रिंक हेल्थ ड्रिंक्स है वो ऑफ कोर्स बिकॉज शेल्फ लाइफ इंक्रीज करने के लिए दे हैव टू ऐड सम प्रिजर्वेटिव, सो आई वुड सजेस्ट कि दैट कैन बी यूज्ड एज ए इमरजेंसी फूड। जैसे अभी मैं ट्रेवलिंग में हूँ, ट्रेन में ट्रेवल कर रही हूँ, बाहर कहीं गए हम लोग, तो वहां पर वी कैन हैव हेल्थ ड्रिंक बिकॉज वहां पर हमारा किचन नहीं है, पर घर पे मैं चाहूंगी कि आप घर पे मिल्क शेक बनाइए, घर पे हेल्थ ड्रिंक बनाइए, जो मैंने रेसिपीज दिया है प्रेजेंटेशन में, दैट कैन बी मॉडिफाइड विद योर टेस्ट। मैम एक क्वेश्चन आया है कि डेली फूड लाइफस्टाइल में हाउ मच अमाउंट ऑफ सॉल्ट और शुगर, नमक या चीनी की जो मात्रा है वो खाने में कितनी होनी चाहिए? हाँ देखिए ना, एक दिन में 5 to 10 grams ऑफ शुगर कैन बी यूज्ड, सो दैट इज 1 to 2 teaspoons इन अ डे, 1 to 2 teaspoons। अगर हम स्वीट्स खाते हैं तो वो ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में चला जाता है। हेलो, कैन यू हियर? यस मैम, यस मैम। ओके, या सो यू कैन हैव 5 to 10 grams ऑफ शुगर इन अ डे, और यू कैन रिप्लेस इट विद जैगरी।
अच्छा, और सॉल्ट इंटेक के वो भी 1 to 2 teaspoon means 8 to 10 gram सॉल्ट पूरे दिन में जाना चाहिए, जो हमारे सुबह के नाश्ते में, लंच में, टी टाइम और डिनर, चारों में मिला के 10 gram सॉल्ट बहुत होता है। और अगर हम पापड़, पिकल ये सब खा रहे तो वो दिन हमें सॉल्ट कम लेना चाहिए, क्योंकि पापड़ पिकल में ऑलरेडी 5 gram तक सॉल्ट चला जाता है। तो हमें बैलेंस करना है, सॉल्ट और शुगर अगर हमने कंट्रोल कर लिया तो हमने 90% बीमारी हमारी बॉडी के कंट्रोल कर ली। मैम एक बहुत अच्छा सा क्वेश्चन आया है मैम कि सैंडविच मैदा से बनता है जो कि अच्छा नहीं होता बच्चों के लिए, मगर बच्चे ब्राउन ब्रेड नहीं खाना चाहते, तो उसके लिए क्या? हाँ देखिए, एक्चुअली ब्राउन ब्रेड में भी जो कलर होता है ना वो खाली होता है, इट इज मेड ऑफ मैदा ओनली। दे क्लेम के दिस इज अ ब्राउन ब्रेड बट इट इज नॉट, उसमें खाली थोड़ा सा वीट फ्लावर का एडिशन होता है, जो कि नॉर्मल ब्रेड में भी थोड़ा वीट फ्लावर वो लोग एड करते हैं। तो हमें प्लेन ब्रेड नहीं खाना है, हमें नॉर्मल व्हाइट ब्रेड आप लेंगे ना नो प्रॉब्लम, उसके अंदर आप फीलिंग्स जो है कुकुम्बर, कैबेज, आलू, मतलब उसमें फीलिंग्स डाले वेजिटेबल्स की या बॉइल्ड पोटेटो, वो सब डाल के और उसको आप बनाएंगे सैंडविच जैसा, एंड देन यू कैन ईट। मतलब व्हाइट ब्रेड का सैंडविच आप खा सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रोवाइडेड इट शुड बी फिल्ड विद लॉट्स ऑफ वेजिटेबल्स। यस मैम, एक क्वेश्चन है मैम कि बच्चों को दूध के साथ हॉर्लिक्स, बॉर्नविटा या इस टाइप के जो हेल्थ ड्रिंक्स होते हैं, क्या घर पे दिया जा सकता है अभी के समय में भी? 1 to 2 scoop इज नो प्रॉब्लम, यू कैन गिव बिकॉज दे हैव सम अदर न्यूट्रिएंट कॉम्बिनेशन, सो दैट हेल्प्स ओवरऑल बच्चों को, मतलब अच्छा गुड फीलिंग देता है, दैट इज गुड। 1 to 2 teaspoon is fine. मैम एक क्वेश्चन आया है कि क्या सूप डेली मॉर्निंग में लिया जा सकता है और दही को शाम में ले सकते हैं बच्चे? हाँ हाँ, सूप आप डेली मॉर्निंग में दे सकते हैं और दही भी रात को दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। दही जो है एक्चुअली कैसे बनाना वो इम्पोर्टेंट है, जो सुबह का दही है सेट करते हैं हम सुबह दूध में दही डाल के, वो दही शाम को दीजिए। रेफ्रिजरेटेड दही मत दीजिए रात के टाइम बच्चों को, क्योंकि रेफ्रिजरेशन में क्या होता है, वो दही ठंडा होके और उनको कोल्ड और उनको दूसरा सिक्रीशन बढ़ा सकता है, और अगर पहले से ही सिक्रीशन है तो वो रात को तकलीफ दे सकता है। तो आपको जो फ्रेश दही है 4-5 घंटे का सेटल दही आप शाम को दे सकते हैं। मैम एक बहुत क्वेश्चन आया है जिज्ञासा जैन जी से, हाँ? कि बच्चे मैक्सिमम अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन नहीं ले पाते हैं, जो बच्चे नहीं ले पाते हैं और बहुत पतले दुबले होते हैं, तो उनको किस तरह का खाना दिया जाना चाहिए? हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, इसके लिए मैंने बोला था इन्वेस्ट इन योर चाइल्ड, बिकॉज कैलोरी डेंस देना चाहिए उनको। जो बच्चे पतले दुबले हैं, जो खाना न्यूट्रिशन नहीं जाता है, उनको रोज तिल का लड्डू दे दो, 2 लड्डू दे दो तिल का, चिक्की दे दो उनको, ग्राउंडनट चिक्की दे दो उनको, उनको उसके साथ में ड्राई फ्रूट्स के लड्डू बना के रखो, ड्राई फ्रूट्स के वो लड्डू दे दो। जो वो खाना खा रहे हैं उसको सप्लीमेंट करो कैलोरी डेंस फूड से, बनाना दे दो उनको 2-3 बनाना, एप्पल दे दो उनको, जो खाना पराठा और जो दे रहे उसमें थोड़ा घी ज्यादा डालिए, तो उससे क्या होगा उनको एक्स्ट्रा कैलोरीज मिलेगी। बिकॉज वो बच्चे बहुत पतले दुबले इसके लिए होते हैं कि उनका एनर्जी लेवल बहुत हाई होता है और दे आर ओवर एक्टिव। ओवर एक्टिव होने से उनका बीएमआर बहुत हाई होता है, बीएमआर, और उससे उनको है ना बॉडी को में रिजर्व नहीं रहता है। तो उनको लड्डू उनके लिए बहुत अच्छे है, सत्तू के लड्डू है, अपने जो इंडियन कल्चर में जो बहुत सारे वैरायटी के लड्डू वो सब बना के दे सकते। मैम एक क्वेश्चन है हरमन सिंह जी की तरफ से, उनका कहना है, इनका पूछना है कि इनके फादर डायबिटिक पेशेंट है, टाइप 1 डायबिटिक है, वैक्सीन लेते हैं, तो आई थिंक ये अपने फादर के लिए कुछ फूड डाइट के बारे में पूछना चाह रहे हैं। हाँ, इसमें क्या करना है, उनको डायबिटीज है ना, तो हमें कोई भी डायबिटिक पेशेंट हो उनको ये बेसिक चीज जो मैं बता रही हूँ वो ध्यान में रखना ही चाहिए। एक तो उनको पोर्शन साइज कंट्रोल करना चाहिए, पोर्शन साइज, अगर वो 3 चपाती एक बार में खाते हैं तो उनको 2 ही चपाती खाने को बोलिए और 1 चपाती वो 2 घंटे के बाद खाए, मतलब उनको उसको स्प्लिट करके खाना है, फूड को स्प्लिट करके, जिससे कि उनका जो कार्बोहाइड्रेट है वो कम जाए एट ए टाइम। तो सबसे पहले उनको पोर्शन साइज पे ध्यान देना है, फिर उनको एवरी 2 to 3 hourly कुछ खाना है। अभी कुछ खाने में देखो, खाना तो ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर 3 ही मील बनते हैं, तो बीच में जो है उनको एक फ्रूट खा ले, छोटा फ्रूट खा ले,
या फिर इतना सा चना खा ले, इतना सा स्प्राउट्स खा ले, या फिर एक छोटा फ्रूट ले ले, ये उनको बीच में नहीं तो एक बाटी दही खा ले, ऐसे करेंगे ना तो उनका शुगर कंट्रोल में रहेगा और उनका वेट भी कंट्रोल में रहेगा। फिर तीसरी चीज है कि उनको फाइबर ज्यादा लेना चाहिए, फाइबर जैसे सैलेड है, ककड़ी है, टमाटर है, ये सब चीज उनका शुगर कंट्रोल में रखेगी। और उससे क्या होगा, शुगर कंट्रोल में रहेगा तो उनको जो दूसरे सिम्टम्स है वो सब नहीं आएंगे, उनके सारे बॉडी के किडनी फंक्शन, हार्ट फंक्शन सब बचे हुए रहेंगे। बिल्कुल, थैंक यू मैम, बहुत अच्छा ये आपने जो जवाब दिया ये बहुत। अभिजीत, ये हरमन सिंह का जो क्वेश्चन है वो है ये कि डायबिटिक वो टाइप 1 है और क्या वो वैक्सीन ले सकते हैं, मुझे लगता है ये क्वेश्चन है उनका। वैक्सीन आप है ना खाली एक बार डॉक्टर से बता दीजिए, अगर कोई ब्लड थिनर या कुछ चालू तो नहीं है उनको, वो देखकर डॉक्टर एक बार बोल देंगे कि या आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके मैम, एक क्वेश्चन आया है रश्मित कौर जी का, हाँ? कि वेज या नॉन वेज दोनों में से कौन सा अच्छा है बच्चों के लिए? बच्चों के लिए देखिए हमें बैलेंस करना है, नॉनवेज में आप जैसे एग्स है और अगर आप फिश या चिकन कुछ बना रहे हैं तो वो जो खाना उसमें ओवर ईटिंग उनको मत करें, ये उनको एक प्रॉपर प्रोपोर्शन में, जैसे जब भी मीट या चिकन बनता है तो ट्राई कि बच्चे वेजिटेबल्स भी खाएं, क्योंकि ना बच्चों को वेजिटेबल्स खाने की कम आदत होती है और उससे उनको एसिडिटी और कॉन्स्टिपेशन दोनों ही आता है, और बच्चों को पता भी नहीं चलता है कि उनको एसिडिटी है, कॉन्स्टिपेशन दे, ओनली फील अनकंफर्टेबल। तो इसके लिए ना हमें बैलेंस करके आप दोनों दे सकते हैं, वेज एंड नॉन वेज, बट इट शुड बी अ बैलेंस्ड मील। यस मैम, एक अगला क्वेश्चन है मैम प्रिया भदानी जी का, कि चीज की क्वांटिटी डेली खाने में बच्चों को डाइट में कितना होना चाहिए, चीज की क्वांटिटी? चीज आप रोज देना चाह रहे तो एक या दो चीज स्लाइस जितना ही, बस उससे ज्यादा नहीं, एक क्यूब या दो क्यूब बस, क्योंकि उसमें भी सोडियम होता है, फिर धीरे धीरे बच्चे ज्यादा सॉल्टी चीज खाते तो उनका भी प्रेशर बढ़ता है। मैम एक क्वेश्चन है रचना जैन जी का, कि क्या डायबिटिक पेशेंट्स आम के सीजन में डेली एक आम खा सकते हैं, डेली एक मैंगो ले सकते हैं? सी, डायबिटिक पेशेंट जो है ना हम जनरलाइज नहीं कर सकते। सबसे पहले जैसे कि मेरा शुगर कंट्रोल में है, मेरा जो एच बी एवन सी वो 6 है और एक का एच बी एवन सी वो 9 है और एक का है 11 है, तो जो 6 एच बी एवन सी है जिनका शुगर बॉर्डर लाइन पे कंट्रोल में है वो आम ले सकते हैं ओनली 50 ग्राम, पर जिनका अनकंट्रोल्ड शुगर है उनको मैं नहीं एडवाइस करूंगी आम, लेकिन वो लोग रो मैंगो खा सकते हैं, कच्चा वाला आम, कच्चा केरी वो लोग ले सकते हैं। तो हमारा शुगर कितना अंडर कंट्रोल है उसके हिसाब से उनका कार्बोहाइड्रेट डिस्ट्रीब्यूशन डिसाइड होता है। मैम एक बहुत सा जेन्युइन क्वेश्चन एक आ रहा है बहुत से पेरेंट्स का, हाँ? कि बच्चों का और या खुद का फैट लूज कैसे कराया जाए? हाँ, फैट लूज करने के लिए सबसे पहले तो आप एक रूटीन बनाएं कि आपका फिजिकल एक्टिविटी कितना है, आप कितनी देर तक मतलब पूरी दिन में मतलब लाइक चल रहे हैं या घर के अंदर काम कर रहे हैं या स्वीपिंग मोपिंग जो भी मतलब घर का काम करते हो कर रहे हैं। और खाने के अंदर हमें ये ध्यान रखना, एक तो रात का खाना आप 7 बजे के पहले खाइए, रात का खाना हम जैसे लेट खाते 7 बजे का तो वो सारा हमारा फैट के रूप में बॉडी में, पेट पे और हाथ ये हिप्स पे दिखता है, तो वो एक ध्यान रखना है कि रात का खाना 7 बजे के पहले खाएं और अपनी डाइट में शुगर और सॉल्ट थोड़ा टाइम के लिए एकदम मिनिमम इंटेक कर दें, मतलब शुगर तो बंद ही कर दें आप और फैट उसमें ऑयली चीजें बंद कर दें आप और पापड़ पिकल ये सब चीज नहीं लें और फ्रूट का इंटेक बढ़ाएं, वेजिटेबल सैलेड का इंटेक बढ़ाएं तो वेट काफी हद तक कंट्रोल हो जाए। मैम एक क्वेश्चन है सौर्य गुप्ता की तरफ से, क्या चीनी के जगह पे वो गुड़ को रिप्लेस कर सकते हैं? यस ऑफ कोर्स, गुड़ को, और वो भी अपना ओरिजिनल गुड़, मतलब आजकल गुड़ भी पाउडर्ड फॉर्म में मिलता है प्रोसेस, वो मैं नहीं सजेस्ट करती, मतलब वो कभी खाया ठीक है पर नहीं, नेचुरल गुड़। मैम एक क्वेश्चन आ रहा है कि हाउ टू गेट ऑफ कॉन्स्टिपेशन से छुटकारा कैसे पाया जाए? ये कॉन्स्टिपेशन बहुत मेजर प्रॉब्लम है, इसके लिए सबसे पहले तो आप रात को सोने के पहले 2-3 अंजीर भिगो दो, 2-3 अंजीर, वो भिगाया अंजीर या तो आप रात को आप लेके सो और या फिर सुबह में फर्स्ट थिंग इन द मॉर्निंग गर्म पानी के साथ लो भिगाया अंजीर, और फिर पपाया खाइए, पपाया, और खाने के साथ भी गर्म पानी लो, खाने के साथ सिप सिप करके गर्म पानी, उसमें थोड़ा नींबू डाल दो तो स्टूल जो हार्ड होगा वो सॉफ्ट हो जाएगा,
खाने के साथ गर्म पानी लेने से नींबू डाल के, और रात को या सुबह में भिगाया हुआ अंजीर गर्म पानी के साथ लेंगे तो वो उनका कॉन्स्टिपेशन हट जाएगा। मैम एक क्वेश्चन आ रहा है अर्पित गुप्ता की तरफ से कि बनाना शेक हार्मफुल है या अच्छा है बच्चों के लिए या हम सब के लिए? बनाना इज ए वेरी गुड फूड, वेरी सेफ फूड। ओनली थिंग कि अगर आपको कुछ दूसरी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, जैसे कि बहुत लोग बनाना, किसी को एलर्जी है या किसी को मतलब ऐसे कि रहता है ना कि लाइक बहुत ही मोटे हैं तो उनको ऐसा लगता है, पर एज सच एज ए इंडिविजुअल फूड बनाना इज वेरी गुड फॉर ऑल। मैम एक क्वेश्चन है कि खटाई जो है सारनेस बच्चों के लिए क्यों हार्मफुल है? नहीं, खटाई हार्मफुल नहीं है, ये मिथ है। अगर किसी को है कि खटाई बच्चों को नहीं देना, जनरली मतलब पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स जो होते हैं कभी कहीं लग जाती है तो बोलते कुछ खट्टा मत खाना क्योंकि वो लग गई है तो वून हीलिंग नहीं होगा, पर ऐसा कुछ भी नहीं कि बच्चों को खटाई नहीं देना चाहिए। या फिर जो बच्चे जिनको जॉइंट पेन या कुछ है तो बोलते कि भाई खटाई नहीं खाओ तुम, पर ऐसा कुछ भी मतलब साइंटिफिक उसका बेस नहीं है कि खटाई नहीं खाना चाहिए। एक क्वेश्चन आ रहा है मैम, क्या रात के खाने में सैलेड यूज कर सकते हैं? यस ऑफ कोर्स यस। और एक मैम एक क्वेश्चन है कि नॉनवेज की क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए खाने में? नॉनवेज की क्वांटिटी एट ए टाइम आई वुड सजेस्ट नॉट मोर देन 150 टू 200 ग्राम उतने। okay. एक क्वेश्चन है मैम कि दूध में और चाय पीते समय क्या चीनी के जगह गुड़ का उपयोग कर सकते हैं बच्चे या yes. बड़े? Yes, सभी लोग आई वुड एडवाइस गुड, जैगरी। मैम बच्चों की हाइट को बढ़ाने के लिए क्वेश्चन आया है कि बच्चों की हाइट को ग्रो करने के लिए डाइट में क्या देना चाहिए? हाँ, डाइट में आप बैलेंस मील दीजिए बच्चों की हाइट ग्रो करने के लिए। प्रोटीन्स अच्छा होना चाहिए, कैल्शियम अच्छा होना चाहिए, मतलब मिल्क है, वेजिटेबल्स का इंटेक, फिर उसके बाद उनकी स्लीप पूरी होनी चाहिए। स्लीप भी जो नाइट टाइम है प्रॉपर स्लीप होनी चाहिए, लाइक रात को 10 बजे सो जाए, सुबह 7 बजे या 6 बजे उठ के, और सूर्य नमस्कार करे वो। सूर्य नमस्कार से हाइट बढ़ती है। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करे वो, ताड़ासन करे, ताड़ासन स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज, और जो लटकने की एक्सरसाइज होती है उस पे रोड पे, वो सब एक्सरसाइज करें। इवन हलासन करें, हलासन अगर कर सकते हैं तो। ये सब एक्सरसाइज बच्चों की हाइट बढ़ाने में, और खाने में सारा प्रोटीन और कैल्शियम वाला फूड विद प्रॉपर बैलेंस मील, मीन चपाती दही सब होना चाहिए, और साथ में अगर है तो रात को सोने के टाइम भी एक कप दूध जरूर से पिए खजूर डाल के। मैम एक क्वेश्चन है उषा सिंह जी के तरफ से कि उनका बच्चा 4 साल का है और कोई भी फ्रूट खाना नहीं चाहता, कैसे उसको मैनेज करें, कैसे उनको क्या करें बच्चों को? तो उनको फ्रूट क्या करना है, उनको स्मूदी बना के दे दे, उनको कस्टर्ड में डाल के दे दे, या फिर उनको जो मतलब मिल्क शेक है वो बना के दे दे, या प्लेन जूस पिला दे, फ्रूट का जूस, मतलब जो फ्रूट नहीं पसंद है उसका ही फॉर्म चेंज कर दे, ट्रांसफॉर्म इट इन अदर वे, कि बच्चे मीन्स कैसे भी पेट में जाना चाहिए। यस मैम, एक क्वेश्चन आया है मैम निकिता जी की तरफ से कि अभी के टाइम में फिट रहने के लिए मम्मियों को क्या रूटीन अपनाना चाहिए? हाँ, मम्मियों को सबसे पहले तो सुबह जल्दी उठ के या तो थोड़ा सा ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें और थोड़ा देर मेडिटेशन करें, बिकॉज मेडिटेशन मम्मी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज दे आर ऑलवेज थिंकिंग ऑफ फैमिलीज एंड एवरीवन, तो उनको खुद के लिए थोड़ा टाइम निकाल के एक बैलेंस अपने आप को बैलेंस करे, और फिर उसके बाद में टाइम से नाश्ता ले, बिकॉज मम्मी लोग नाश्ता नहीं लेते टाइम से, सबको खिला के बाद में खाते, तो 8 से 9 के बीच में एक बार नाश्ता एक पराठा ही खा ले, और फिर रात का भी खाना वो लेट नहीं खाए, और थोड़ा टाइम दिन में भी मतलब सोने के बजाय कुछ खुद को मतलब अच्छा लगे वो हॉबीज डेवलप करे, टीवी प्रोग्राम ज्यादा नहीं देखे, तो ये सब चीजें मतलब तो अपना जो टाइम है वो कंस्ट्रक्टिव वे में यूज करे, तो उससे उनमें बहुत पॉजिटिविटी आएगी। बिल्कुल, और आशुतोष पांडे जी आपका भी क्वेश्चन कुछ इसी तरह से था, और उम्मीद है आपको आपका जवाब मिल गया। इसमें मैम एक क्वेश्चन बार बार आ रहा है कि क्या रात में ORS ड्रिंक लिया जा सकता है? नहीं नहीं, जरूरत नहीं है ORS ड्रिंक की, आप नींबू पानी ले लीजिए नमक शक्कर डाल के या जीरा डाल के। यस मैम, और नींबू लेमन टी इज गुड? लेमन टी जो होती है ना वो अगर गर्म पानी में आप लाइम का रिंग डाल रहे हैं और थोड़ा लाइम का ड्रॉप डाल रहे हैं और उसमें थोड़ा सा चाय पत्ती डाल के, वो ड्रिंक अच्छा है, पर बाकी जो लेमन ट्री मतलब जो बॉईल करते हैं वो नॉट गुड, बिकॉज लेमन बॉईल होने के बाद उसका विटामिन सी डिस्ट्रॉय हो जाता है।
मैम माइंड शार्प करने के लिए बच्चों को क्या करना चाहिए, बच्चों के माइंड्स को शार्प करने के लिए क्या करना चाहिए? You mean to say brain? Yes ma'am, brain शार्प करने के लिए. तो उसके लिए सबसे पहले है कि उन्हें है ना ब्रीदिंग करें, लॉन्ग डीप ब्रीदिंग करें एंड कॉन्सेंट्रेट करें ब्रीदिंग के ऊपर. फिर उसके बाद वो एक ही पॉइंट पे थोड़ा टाइम रोज वो पॉइंट पे फोकस करें, एक ही पॉइंट पे, कि मतलब जो पूरा का पूरा कॉन्सेंट्रेशन उनका इम्प्रूव करना है बेसिकली. तो एक ही पॉइंट पे वो कॉन्सेंट्रेट करें. और फूड में भी उनको ज्यादा सॉल्टी फूड नहीं दो, ज्यादा शुगर वाले फूड मत दो, जो कि ये ना वो एक काइंड ऑफ एसिड क्रिएट करते हैं बॉडी में, तो उससे भी वो डिस्ट्रैक्ट रहते हैं. और उनको ये जो टाइम है उनका मतलब स्क्रीन टाइम वो मिनिमम करना चाहिए आपको. और उनको ड्राइंग करवाइए, ड्राइंग ड्राइंग से भी कंसंट्रेशन बढ़ता है. मैम एक क्वेश्चन आया है शामिया प्रवीण जी का कि वो ऑलवेज लेजी फील करती हैं, तो उनके लिए क्या होना चाहिए? हाँ, तो उनको देखिए, एक तो है ना उनको बोलो उनका डे जो स्टार्ट करते हैं वो नींबू पानी से करें, विटामिन सी जो फ्रेश विटामिन सी नींबू डाल के लेंगे एक ग्लास पानी, वो उनके लिए अच्छा है. फिर उनको बीच में दो तीन बार बटर मिल्क पिए पुदीना डाल के, जिंजर और पुदीना दोनों डाल के बटर मिल्क पिए दो तीन बार. और खाने में शुगर बंद कर दे, शुगर और सॉल्ट दोनों थोड़ा टाइम के लिए, तो उनको लेजीनेस सब निकल जाएगा, शी विल फील एक्टिव. मैम रात में शुगर लेना सही रहेगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं. यस मैम. तो अभी और भी सवाल आ ही रहे थे सर, कैन वी मूव फॉरवर्ड? आई होप दैट इट हैज बीन अ ट्रेमेंडस अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल द गार्जियंस अलोंग विद देयर चिल्ड्रन टू गेट आइडियाज फ्रॉम मैम. द सेशन हैज बीन वंडरफुल, अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस हैव बीन आंसर्ड. And I hope that we should conclude the session now. So, Abhijit, yes, proceed sir. Further with the next part of the agenda. Yes, sir. So now I would request Pooja Jha ma'am to propose the vote of thanks to our resource person. Pooja Jha ma'am, can you please turn on your camera and mic? Yes, there she is. Ma'am is muted. Pooja Jha, ma'am is muted. Now she's... Hello. Am I audible, sir? Yeah. Yes, ma'am, you're audible. Yes, we are audible. Thank you so much. Okay, good afternoon, everyone. Good afternoon, ma'am. It was such a wonderful session which you have given us. It was very beneficiary. I hope that our parents, kids, and every one of us got benefits from this. Formally, ma'am, I, Pooja Jha, on behalf of entire Grizzly Society, would like to pay my hearty gratitude to you for sparing your valuable time with us and our kids. Okay, and you have told, ma'am, about the fresh fruits, fresh foods, and how beneficiary these all are for our kids, how we can transform it into different tastes and into different sizes and shapes to give our to make it interesting to give it to our kids, so that they get confused that yes, oh, mom has made something fresh and something new, so that we could taste it or try it. True. Mom, you have told us about that it is more important that your food should look good. Before we eat, our stomach should feel our goodness, our eyes should feel goodness while seeing the food. Bam. It should look good before we eat. So it increases the hungerness in ourselves. Yes, ma'am. So it was very nice, very beneficiary for all of us. And you have given us, enlightened us with all your recipes that how we can change our wealthy life into a healthier one. So thank you very much, ma'am. Thank you very much for joining us and enlightening us. Thank you so much. Next, I would like to thank all our directors, Mr. Avinash Seth, for organizing this event for all of us. I would like to thank our CEO, sir, Mr. Prakash Gupta,
for binding all the parts of this event to make it a successful one. I would also like to thank a principal of Grizzly Public School, Mrs. Neerja ma'am, for guiding us to organize this event very nicely and make it successful. I would also like to thank the whole team of Grizzly Vidyalay and Grizzly Public School teachers and staff of technical team so that we have given this awesome event a wonderful look. And the last, but not the least, our parents and kids. Thank you very much for all the parents and kids for joining us on this virtual platform to give it another look. Okay, very good. And thank you so much, ma'am, again for joining us and keeping this so much nice and knowledgeable session. Thank you, ma'am. Thank you, Pooja ma'am, for your vote of thanks. So with this, ma'am, thank you so much for giving your precious time for our kids and for our parents. So on behalf of the entire school management, thank you once again for your precious time for this webinar. My pleasure. So with this, we come to the end of our session. Thank you, students. Thank you, parents, for sparing your time. Till then, thank you. Thank you, Grizzly Vidyalaya, and everyone. Thank you. Can I leave? Yes, ma'am. Sure. Thank you. Everyone in the session can leave now. Yeah, everyone in the session can please leave. And those who are watching us live on the YouTube, I request you all, those who have not yet subscribed the official YouTube channel, please subscribe the YouTube channel of Grizzly Vidyalaya so that you can get the notification directly once we are up with the new videos. So with this, we come to the end of this wonderful session. Thank you once again to each and everyone for joining with us. Thank you.